हेलो गाइस, जय महाराज। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ ग्रिलिंटस एलएस सायरप का। ग्रिलिंटस एलएस सायरप एक कप सिरप है। इसकी प्राइस की बात करेंगे तो 120 रुपये में आपको अवेलेबल हो जाएगी। इसमें ड्रग की बात करेंगे तो लियो सैल्ब्यूटामोल, एम्ब्रेक्सोल और गावाफेंसिन आपको मिल जाएगा। इसकी यूज़ की बात करेंगे, ये कफ वाली खांसी में यूज़ की जाती है। जिस खांसी में आपको कफ आता है या कफ को बाहर निकालने में भी इसका यूज़ बहुत ही अच्छा आपको देखने को मिलेगा। इसका डोज की बात करेंगे, इसका एडल्ट डोज है 2-2 चम्मच सुबह शाम खाना खाने के बाद लेना है। बच्चों को हाफ डोज आप डॉक्टर की सलाह से दे सकते हैं। धन्यवाद।